तो हेलो दोस्तों, अगर आप भी लाइव स्ट्रीम करते हो गेम का, वो भी किसी ऐप से जैसे प्रिज्म और टर्निप से, तो बैकग्राउंड म्यूजिक का प्रॉब्लम चल रही है, तो उसके लिए सेटिंग ओपन कर लेनी है और उसमें ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा। ऊपर स्क्रॉल करते हुए उसके ऐप्स के अंदर चले जाना है। फिर अंदर जाने के बाद मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कर करके इसमें कुछ ढेर सारे सेटिंग का ऑप्शन आएगा। इसमें आपको ऊपर स्क्रॉल करके एंड्रॉयड सिस्टम वेब को ढूंढना है। इसमें जा कर के ऑन इंस्टॉल अपडेट कर देना है। जैसे कि इसमें देख सकते हो नहीं है इसमें, क्योंकि मैं कर चुका हूँ। तो आपको बीच में क्लियर डाटा और फोर्स स्टॉप के बीच में दिखेगा ऑप्शन, अनइंस्टॉल कर देना है। आपका बैकग्राउंड म्यूजिक आने लगेगा।